तारीख के हम लोग के रेडी रहना है। अगर यहाँ तैयारी होगा तब कंफर्म करना है। बढ़िया ले लीजिए फोटो। अच्छा से ले लीजिए, सबको ले लीजिए। हाँ 16 तारीख को जो है शाम में हम लोग रेडी होके 2 बजे के बाद इसको चालू कर देंगे। सही बात है। ज़्यादा संख्या में हम लोग दिखेंगे और अनाउंस कर दीजिएगा, समझेंगे। ज़्यादा संख्या में हम लोग रहेंगे और संस्था की तरफ से दरी उरी सब, हाँ दरी उरी सब रहेगा हमारे पास। निजी हम लोग का है, कोई दिक्कत नहीं। कुछ साधन बनेगा तो अच्छा बढ़िया से कोई दिक्कत। हमारा घर चांद में टहरी हुआ, लेकिन हम लोग 16 से 14 बढ़िया, लेकिन हम लोग की टहरी का प्रॉब्लम है। ठीक ठीक ये था ना तारीख का एक ही जगह था।